मैं रोटी बना रहा हूँ वाली। मुझे भूख लग रही है। बना दूँ? मुझे भूख लग रही है। क्या बनाऊँ? आलू की सब्जी। बना दूँ? हाँ, जल्दी चाहिए मुझे। बनाऊँ? भूख लग रही है जोर से। बना रहा हूँ। अभी चाहिए मुझे। बना रहा हूँ। भूख लग रही है मुझे। बना दो। बना दे। बना दे जल्दी। जल्दी चाहिए मुझे। बना रहा हूँ। मुझे जल्दी चाहिए। बना रहा हूँ। मुझे गुस्सा कर रहा है तू। मुझे डांट रहा है। बनाता हूँ। थैंक यू। बना रहा हूँ। थैंक यू। अब दे रहा हूँ। थैंक यू। अब अभी दूंगा। ओके, थैंक यू।